to understand about that what is the importance. Some of the part is basically left of the last class. Types of entrepreneurship is completed. So some of the point of the characteristics or something is left. We are going to complete that, as well as we are going to understand about that what is the nature of entrepreneurship. What is the nature of entrepreneurship and evolution of the entrepreneurs. ठीक है, आपके entrepreneurs का कैसा कैसे evolution start हुआ है, how we are considering the entrepreneurs prior to this entrepreneurship era. So we are going to understand about it. And after that, we are going to do one success story, that is of Meesho. So we are going to do the success story of Meesho. So I guess this word is not unknown to all of you. So we are going to complete all these topics. So let me share the screen. Okay. So all of you are able to see the screen. Sab log ko screen dikh raha hai, everyone. Everyone, you all are able to see the screen? Yes, ma'am. Okay, okay. So, first, what is the characteristic of the entrepreneurship? That is, I guess that is clear to all of you, right? Like ability to take a risk, the person who is taking the risk, that is a basic characteristics of entrepreneurship. Then innovation, the person is very highly innovative in entrepreneurship. The person is, whoever is basically entrepreneur, whoever is starting the business, that person is required to generate the new ideas, start a company and earn the profit. Okay, so that person have a innovation is required for entrepreneurship. Leadership quality, that person is able to be in that position of the inspiration leader, who is able to motivate the people, who is able to supervise the people who is working as an employee in the that particular business, right? Open-minded, the person is in that situation where that person is ready to take risk, as well as that person is ready to learn new things. That person is not required ki wo bilkul rigid dimag ka ho, compact ho, fir ya fir bol sakte hai ki end ekdam jo dimag ho unka bilkul compact ho, bilkul rigid ho. Waise log entrepreneurs nahi ho sakte hain. The person who is able to learn new things, who is able to rectify their mistakes, theek hai, and who is able to recognize the benefit an opportunity, that open minded people are required to become an entrepreneur. So that is the characteristic. And one thing is flexible means that person is able to adopt the new things. Nayi cheezon ko adopt karne ki usme quality honi chahiye. Like agar koi bhi market mein business environment hai, wo to hame pata hi hai ki the business environment is always affecting the business. So the entrepreneur is ready to change, adopt or modify the business style, product, scenario, organization mein jo bhi aisi cheeze hain jinko unko change kar sakte hain, so they can do that. So flexibility is required, the person is able to change the things according to the demand. Theek hai. And the person who knows about the product, that what kind of product is offered, what kind of product we are offering. So that person know about the product, if that person is knowledgeable about that what kind of product is required in the market, what is the demand of the product in the market. Theek hai. So current market ke hisab se jo person product ko provide kare. So these are the basic characteristics of entrepreneurship. Okay, so after this I am just going to tell you about the evolution of the entrepreneurs. Theek hai, ab entrepreneurs jo hai, this is not a new term in the market, ye naya term nahi hai, but yes abhi jo hai, abhi ka jo trend hai wo kahin na kahin hame batata hai ki entrepreneurs jo hai wo business ko start kiya unhone, kyunki curriculum mein bhi ab aapke entrepreneurship ke bare mein padhna hai, to kahin na kahin ye sab wajah se ek abhi entrepreneurs era में कन्वर्ट हो गया. डिजिटल एरा, एंटरप्रेन्योरशिप वाला एरा अभी आ चुका है. लेकिन आपको पता है ये 17th सेंचुरी से लोग एंटरप्रेन्योर्स हैं. ठीक है, ऑब्वियसली तभी तो इतनी सारी कंपनीज हम देख पा रहे हैं. तो इनके बारे में थोड़ा सा इवोल्यूशन के बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि पीरियड किस तरीके से इवोल्यूशन हुआ है एंटरप्रेन्योर का, हाउ द एंटरप्रेन्योर्स आर इवॉल्व
आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट दीज थिंग्स. ठीक है, तो 17th सेंचुरी में एंटरप्रेन्योर्स को लेकर के बहुत जनरल कॉन्सेप्ट था. 17th अगर हम सेंचुरी की बात करें तो बहुत ही जनरल कॉन्सेप्ट में आपका एंटरप्रेन्योर्स को हम बहुत जनरल कॉन्सेप्ट में लेते थे. और हम क्या मानते थे एंटरप्रेन्योर्स कौन होते हैं, वो हम समझते थे कि द पर्सन हु इज बियरिंग द रिस्क, पर्सन जो रिस्क बियर करता है. ठीक है, पर्सन बियरिंग रिस्क ऑफ प्रॉफिट. इट्स नॉट अबाउट द रिस्क ओवरऑल बट इट इज टॉकिंग अबाउट द प्रॉफिट. सो पर्सन बियरिंग रिस्क ऑफ प्रॉफिट्स लॉस. ठीक है, प्रॉफिट और ब्रैकेट में लॉस, या तो प्रॉफिट होगा या तो लॉस होगा, इन अ फिक्स्ड प्राइस कॉन्ट्रैक्ट विद गवर्नमेंट. ठीक है, सो इन द 17th सेंचुरी एंटरप्रेन्योर्स आर दोज पीपल हु आर बेसिकली वर्किंग विद अ गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट के साथ काम करते थे. एक कॉन्ट्रैक्चुअल वे में वो काम करते थे, वो कोई अपना बिजनेस शुरू नहीं करते थे बल्कि एक कॉन्ट्रैक्चुअल वे में गवर्नमेंट के साथ काम करते थे और रिस्क को बियर करते थे. यानी उनको लॉस हो भी सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है. तो कॉन्ट्रैक्चुअल वे में इन 17th सेंचुरी द एंटरप्रेन्योर्स आर वर्किंग. एंड व्हाट वाज द मेन एम, हु आर द एंटरप्रेन्योर्स हु आर बियरिंग द रिस्क, प्रॉफिट होगा या लॉस होगा. तो 17th सेंचुरी में हम ये मानते थे किसको, एंटरप्रेन्योर्स को. द एंटरप्रेन्योर्स आर ओनली द पर्सन who is bearing risk in a fixed price contract. एक fixed price contract में एक इनका जो था वो काम चल रहा था, contract से इन ये काम करते थे. और किसके साथ contract होता था इनका, government के साथ. So this is the situation in the 17th century. कोई मुझे बताएगा 17th century में क्या situation था, who are an entrepreneur, कौन होते थे entrepreneur? Anyone who will tell me कि 17th century में कौन entrepreneur होते थे, बताओ. मैम एक नॉर्मल ट्रेडर जो एक रिस्क लेता है प्रॉफिट के ऊपर, वो लोग मैम ज्यादा मार्केटिंग का उस समय था नहीं, वो लोग सेल्स वॉल्यूम पे डिपेंड करते थे. हाँ, वो गवर्नमेंट पे डिपेंड रहते थे, गवर्नमेंट्स के साथ कॉन्ट्रैक्ट रहता था. यस मैम. और कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे काम करते थे और उस काम के लिए इनको प्रॉफिट भी हो सकता था, लॉस भी हो सकता था. ये सिचुएशन था. तो 17th सेंचुरी में हम ऐसा मानते थे एंटरप्रेन्योर है. उसके बाद 1725 में रिचर्ड कैंटिलटन ने कुछ इसके बारे में बोला है. कैंटिलन, इट्स नॉट कैंटिलटन, इट्स कैंटिलन. कैंटिलन ने क्या बोला, रिचर्ड ने 1925 में रिचर्ड ने बोला है कि वो पर्सन है ये जो एंटरप्रेन्योर्स वो होते हैं जो रिस्क को बियर करते हैं. बियर करेंगे रिस्क इन डिफरेंट फ्रॉम वन सप्लाइंग कैपिटल. मतलब कि एक पर्सन जो कैपिटल को सप्लाई करता है, लाइक अगर कोई इन्वेस्टर है जो आपको कैपिटल सप्लाई कर रहा है, इसके अलावा जो आपके रिस्क को बियर कर रहा है वो है एंटरप्रेन्योर. ये 1725 में रिचर्ड ने कहा. ठीक है, अगर हम आपकी बात करें 1797 की, तो ब्यूडियो जो थे उन्होंने बोला कि पर्सन जो प्लानिंग करेगा, सुपरवाइज करेगा, ऑर्गेनाइज करेगा और कौन करेगा, मतलब वो पर्सन जो रिस्क को बियर करेगा. एक चीज कॉमन देख रहे हो, चलता चला जा रहा है इसमें, क्या है वो, व्हाट इज द कॉमन इन दीज मैम, रिस्क. वेरी गुड, दैट इज रिस्क. जो रिस्क है वो आपका बिल्कुल यहाँ पर क्या है, कॉमन है. पहले में रिस्क था लेकिन कॉन्ट्रैक्ट हम गवर्नमेंट के साथ करते थे. दूसरे में रिस्क था जो कैपिटल से अलग था, यानी जो कैपिटल लगा रहे हैं उसके अलावा जो रिस्क को बियर कर रहा है, those people are the basically entrepreneur, right? उसके बाद नेक्स्ट में आपका आएगा ब्यूडियो, जिसके बारे में मैंने बताया. ये कहते थे कि जो पर्सन वो एंटरप्रेन्योर होगा जो रिस्क को बियर करेगा, प्लानिंग करेगा, सुपरवाइज करेगा, ऑर्गेनाइज करेगा, बिजनेस को ओन करेगा. ठीक है, यानी कि यहाँ पर डाइवर्सिफिकेशन ऑफ फंक्शंस की बात करें, मैनेजमेंट फंक्शंस की बात की जा रही है कि वो पर्सन जो मैनेजमेंट के फंक्शंस को करेगा और रिस्क को बियर करेगा, दैट पर्सन इज बेसिकली एंटरप्रेन्योर. क्लियर हुआ यहां तक, समझ में आ रहा है या थोड़ा सा टॉपिक क्लियर है? ये 1797 में बोला गया था, मैनेजमेंट फंक्शन, और ये ब्यूडियू ने कहा था, BEAUDEU. ठीक है, DEAU. तो यहां पर 1803 में फिर जीन से जो थे उन्होंने क्या बोला कि एंटरप्रेन्योर जो है उनका प्रॉफिट अलग है और कैपिटल से आने वाला प्रॉफिट अलग है. यानी कि सेपरेट कर दिया उन्होंने प्रॉफिट ऑफ एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट ऑफ कैपिटल से. ठीक है, इसी तरीके से 1985, खैर बीच में बहुत सारे हैं आपके, जोसेफ शम्पेटर, जो शम्पेटर थ्योरी भी हम लोगों ने पढ़ा है,
उन्होंने बोला था कि एंटरप्रेन्योर वो होते हैं जो इनोवेटर होते हैं, ठीक है, जो डेवलप करेंगे टेक्नोलॉजी को, ठीक है, ये शॉम्फिटर ने कहा। फिर आपके हैगर ने क्या कहा कि एंटरप्रेन्योर्स वो होंगे जो इकोनॉमिक मैन होगा और मैक्सिमाइज करेगा प्रॉफिट बाय इनोवेशन, ठीक है, तो रिस्क हो गया, इनोवेशन हो गया, इसीलिए हम ओवरऑल समझते हैं कि दीज एंटरप्रेन्योर्स वो होते हैं जो इनोवेटिव होते हैं, जो रिस्क बियर करते हैं, जो डाइवर्सिफाइड फंक्शंस देखते हैं, है ना, प्रॉफिट अर्न करते हैं। तो यहाँ पर वही टर्म्स हैं जो अलग अलग टाइम पे अलग अलग चीजें बोली गई थी एंटरप्रेन्योर के बारे में। सबसे लास्ट में जो है रॉबर्ट हिस्ट्रिच है 1985 में, उन्होंने बोला था कि जो एंटरप्रेन्योरशिप एक प्रोसेस है जहां पर कुछ वैल्यूएबल क्रिएट होता है, कुछ वैल्यूएबल क्रिएट होता है और उस वैल्यूएबल को जो क्रिएट करने के लिए अपना टाइम एफर्ट मनी लगाता है वो होते हैं एंटरप्रेन्योर। तो ये सबसे लास्ट जो थ्योरी एवोल्यूशन में वो 1985 का है और दैट वॉज गिवन बाई रॉबर्ट हिस्ट्रिच। और इन्होंने ये थ्योरी दिया था कि वो पर्सन जो अपने सोशल रिस्क को दांव पे लगाता है, सोशल रिस्क होता है उसके साथ रिलेटेड, कुछ एंटरप्रेन्योरशिप में वो लोग इंक्लूड होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं जो कुछ वैल्यूएबल क्रिएट करना चाहते हैं, ठीक है। एंटरप्रेन्योरशिप एक प्रोसेस है जहां कुछ वैल्यूएबल क्रिएट होता है और इस वैल्यूएबल को क्रिएट करने के लिए जो पर्सन डिवोशन में है, जो डेडिकेट कर रहा है, अब एफर्ट लगा रहा है, सोशल रिस्क को हैंडल कर रहा है, जो रिजल्ट और रिजल्ट ओरिएंटेड पर्सन है, जो कुछ बेटर चाहता है, मॉनेटरी बेनिफिट चाहता है, सेल्फ सेटिस्फैक्शन चाहता है, तो ये पर्सन एंटरप्रेन्योर होते हैं। सो इस तरीके से अलग अलग जो थ्योरीज थे दैट वॉज गिवन अंडर दिस एवोल्यूशन और ओपिनियन एंटरप्रेन्योर के लिए अलग अलग टाइम पे अलग अलग स्कॉलर्स ने दिया है। तो आई गेस कुछ जो मैंने बताया आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। क्लियर हुआ एवरीवन? यस मैम। ओके ओके, व्हाट इज द नेचर ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप? अब एंटरप्रेन्योरशिप का नेचर क्या है? नेचर, स्वभाव, नेचर क्या है आपके एंटरप्रेन्योरशिप का? सबसे पहली बात, सिंगल और जॉइंट एफर्ट। कोई मुझे बताएगा सिंगल और जॉइंट एफर्ट का मतलब क्या है? यहां पर सिंगल और जॉइंट एफर्ट क्या होगा मैम? पार्टनरशिप से रिलेटेड है या सिंगल एफर्ट मींस इट इज सिंगल और जॉइंट एफर्ट? ये नेचर में बता रही हूँ आपको, नेचर ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप। एंटरप्रेन्योरशिप किस टाइप का हो सकता है? सिंगल और जॉइंट एफर्ट का मतलब ये है कि जब हम एंटरप्रेन्योरशिप यानी किसी बिजनेस को एस्टैब्लिश कर रहे हैं, जब हम एंटरप्रेन्योर सिस्टम में इन्वॉल्व है, तो या तो एक पर्सन भी एंटरप्रेन्योर बन सकता है और कुछ मिलकर के भी पर्सन जो है ज्वाइंट एफर्ट में दे कैन बिकम द एंटरप्रेन्योर्स। लाइक आप एक सिंगल पर्सन जो है वो भी एंटरप्रेन्योर बन सकता है और दो तीन लोग जो होंगे वो भी आपके एंटरप्रेन्योर्स बन सकते हैं। तो कभी भी ये मत सोचिएगा कि अगर कोई एक पर्सन है तो वही एंटरप्रेन्योर है, कई बार ज्वाइंटली भी लोग मिलकर के किसी पर्टिकुलर बिजनेस को एस्टैब्लिश करते हैं। कई बार ये देखा गया है कि जब कोई छोटा स्केल, स्मॉल स्केल में जब हम बिजनेस शुरू करते हैं तो उसके लिए सिंगल एफर्ट भी बहुत है, मोर देन इनफ है। लाइक सोल प्रोप्राइटर, एक छोटा सा शॉप अगर कोई स्टार्ट करता है, ओपन करता है, तो डेफिनेटली एक पर्सन उसको हैंडल कर लेगा। इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द बिग एंटरप्राइज या फिर जो बड़े स्केल में एंटरप्राइज स्टार्ट होता है, तो वहां पर हमें ज्वाइंट एफर्ट की रिक्वायरमेंट होती है क्योंकि एक पर्सन सब चीज को हैंडल नहीं कर सकता है, ठीक है। सो एंटरप्रेन्योरशिप में जो सबसे ज्यादा रिक्वायर्ड होता है दैट इज ह्यूमन एफर्ट। ईदर द सिंगल पर्सन इज एबल टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर और द ग्रुप ऑफ पीपल और मोर देन वन पर्सन कैन एबल टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर। अगर कोई स्मॉल एंटरप्राइज है तो उसके लिए आपका एक पर्सन भी बहुत है। लार्ज स्केल में हमें एक दो लोग या फिर ज्यादा लोगों की रिक्वायरमेंट हो सकती है, ठीक है। सो यहाँ पर सिंगल और ज्वाइंट एफर्ट जो है दैट इज वन ऑफ द नेचर ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप। फर्स्ट पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू? फर्स्ट पॉइंट इज क्लियर एवरीवन? यस मैम। ओके, टर्न ऑन योर कैमरा। एक भी बच्चे का कैमरा टर्न ऑन नहीं रहता, बताओ। मतलब कि मिस्टर इंडिया वगैरह को मैं पढ़ा रही हूँ क्या? मतलब तुम लोग सारे एकदम इनविजिबल हो मेरे लिए और मैं पढ़ा रही हूँ, बस मुझे क्या दिख रहा है? रोल नंबर।
डांटते डांटते तो एक सेमेस्टर निकल ही चुका है, अभी दूसरा सेमेस्टर चल रहा है, अब यहाँ भी डांटते डांटते निकल जाएगा और उसके बाद फिर नेक्स्ट लास्ट आपका सेमेस्टर बचेगा सिक्स, उसके बाद तो फिर आप ही लोग निकल जाओगे कॉलेज से, है ना। हर बार डांटती हूँ फिर वही चीज हो जाता है, एक दो बच्चे जो है वो कैमरा ऑन रखते हैं, बाकी एक भी बच्चे का कैमरा ऑन नहीं रहता है। अब बोलने का बात का तो कोई असर होता है नहीं। चलो ओके, सो वेयर वी वर, हाँ, सो फर्स्ट वन इज सिंगल और ज्वाइंट एफोर्ट के थ्रू आपका कोई भी बिजनेस स्टैब्लिश हो सकता है, ह्यूमन एफोर्ट की रिक्वायरमेंट है। नेक्स्ट वन इज अ प्रोसेस, सो व्हाट आई अर्लियर टोल्ड यू इवन दैट द एंटरप्रेन्योरशिप इज अ प्रोसेस, एंड यहाँ पर जो है टास्क जो होता है वो एक एक करके कंप्लीट हम कर सकते हैं। एंटरप्रेन्योर जो है एक प्रोसेस में इन्वॉल्व रहता है, एक प्रोसेस में, जैसे कि डॉक्यूमेंटेशन कराना है, उसके बाद बिजनेस जो स्टार्ट करना उसके लिए प्लानिंग करना है, इम्प्लॉइज को रिक्रूट करना है, सो दिस इज अ प्रोसेस। इट इज नॉट एक दिन में तो ये होगा नहीं, बट वन बाय वन अकॉर्डिंग टू प्रायोरिटी वी आर सेटिंग द स्टेप्स, एक एक करके हम स्टेप्स को सेट करते हैं और उस पर काम करना शुरू करते हैं। सो इट इज नॉट अ वन डे दैट एक दिन में काम हो गया, बट इट विल बी गोइंग टूवर्ड, मीन्स हो सकता है कि हमें एक महीना, दो महीना, तीन महीना इस चीज को प्रॉपरली करने में, एंटरप्रेन्योर मतलब एक बिजनेस को स्टैब्लिश करने में इट विल टेक टाइम, राइट। सो इट इज अ प्रोसेस। और शम्फिटर पहले पर्सन थे जिन्होंने एंटरप्रेन्योरशिप को एक बिजनेस ना कहकर इसको एक प्रोसेस बोला, ठीक है। और उन्होंने क्या बोला कि अगर हम एक एंटरप्रेन्योरशिप का जो टास्क है वो सीरीज के हिसाब से, स्टेप्स के हिसाब से उसको कंप्लीट करना पड़ता है, जो इनोवेटर है, जो एंटरप्रेन्योर है, उसको पूरे प्रोसेस को कंबाइन करना पड़ता है, रिसोर्सेस को देखना पड़ता है, ह्यूमन रिसोर्स, फाइनेंशियल रिसोर्स, मार्केटिंग करना होता है, सेल्स, प्लानिंग, ईच एंड एवरीथिंग द पर्सन हैव टू डू। सो इट इज अ प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग समथिंग क्रिएटिव, डायनेमिक एंड इनोवेटिव एंड ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड। सो एंटरप्रेन्योरशिप क्या है, एक प्रोसेस है जिसमें हम कुछ क्रिएटिव, डायनेमिक और इनोवेटिव कुछ हम लोग क्रिएट करते हैं। ओके, सो आई गेस दिस पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू दैट इट इज अ प्रोसेस, इट रिक्वायर्ड अ ज्वाइंट और सिंगल एफर्ट। दिस पॉइंट इज क्लियर। यस मैम। ओके, नेक्स्ट वन इज क्रिएटिविटी एंड इनोवेशन। आई डोंट नीड टू इलैबोरेट दिस पॉइंट। आई गेस अकॉर्डिंग टू व्यूज ऑफ शम्फिटर की बात अगर हम समझें तो आपका जो भी बिजनेस आप ऑर्डिनरी स्टार्ट कर रहे हैं उसमें और एक क्रिएटिव बिजनेस में काफी डिफरेंस होता है, ठीक है। सो अगर हम शम्फिटर की बात करें तो ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस जो है वो कभी भी आपका श्योरिटी नहीं है कि वो सक्सेसफुल होगा, बट जब आप जितना ज्यादा क्रिएटिविटी और इनोवेशन लेकर आएंगे, पॉजिटिव स्टेप्स लेंगे, उतना ज्यादा आपका बिजनेस के सक्सेस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इन्होंने यही कहा कि जो एंटरप्रेन्योरशिप जो है That is basically a creative destruction. अच्छा, मुझे creative destruction कौन बताएगा? Last semester में पढ़ाया है मैंने creative destruction. मैम, creative destruction में जैसे अगर कोई पुराना product है तो उसका end होना जरूरी है किसी नए product को आने के लिए, ताकि उसका बेहतर हो सके। Very good, very good. So creative destruction is saying that whatever old technology is already in the market, if we are launching something new, it need to destroy it first and after that we are able to accomplish the market, right? अगर पुराने टेक्नोलॉजी मार्केट से नहीं हटेंगे तो नई टेक्नोलॉजी हम कैसे ले आएंगे, है ना। सो थिंग्स शुड बी डिस्ट्रॉयड बट फॉर क्रिएटिंग समथिंग न्यू, तो दैट इज क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन। सो क्रिएटिविटी एंड इनोवेशन ऑलवेज, दैट इज द नेचर ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप। ओके, अच्छा, हु इज गोइंग टू टेल मी हु इज एडम स्मिथ? एडम स्मिथ कौन है? Who is Adam Smith? Ma'am, economist to be there. He is an economist. Modern economics ke father hai. Pata hai ye? He is a father of economics in short. ठीक है? So Adam Smith ने एक point कहा है entrepreneurship के लिए, कहा है कि industry oriented. जो entrepreneurship होता है वो industry oriented उसका nature होता है। भाई industry oriented क्यों होता है? क्योंकि जिस तरीके से अगर एक इंडिविजुअल फॉर्म करता है ऑर्गेनाइजेशन को कॉमर्शियल पर्पस के लिए, ऐसा तो नहीं है कि घर घर खेलने के लिए स्टार्ट कर देते हैं वो अपना बिजनेस, नहीं, दैट इज बेसिकली फॉर द कॉमर्शियल पर्पस।
कॉमर्शियल पर्पस वेयर देयर इज द इकोनॉमिक रीजन फॉर सेलिंग द प्रोडक्ट, लाइक इफ दिस मास्क इज सेल, मास्क अगर सेल हो रहा है तो इसका मतलब है इससे पैसे आ रहे हैं, किसी के पास पैसे जा रहे हैं, है ना. लेकिन घर में वही मम्मी ने मास्क बना के पहना दिया तो दैट इज अ डिफरेंट थिंग. मम्मी खाना बनाती है, दैट इज नॉट अ कॉमर्शियल थिंग. बट थ्रू विच वी आर एक्सचेंजिंग ऑफ मनी और एक्सचेंजिंग ऑफ वैल्यू इज डन, दैट इज कॉमर्शियल. सो एडम स्मिथ इज सेइंग दैट अगर कोई एक इंडिविजुअल पर्सन है, अगर वो एक ऑर्गेनाइजेशन को एस्टैब्लिश कर रहा है और वो भी कॉमर्शियल पर्पस के लिए, यानी कि वो कुछ रिटर्न में चाहता है, ठीक है, 100% प्रॉफिट अर्न करना चाहता है, ये कोई गारंटी नहीं है, लेकिन हाँ वो प्रॉफिट चाहता है, ठीक है. इसी वजह से उन्होंने कहा कि एंटरप्रेन्योर का रोल एक इंडस्ट्रियलिस्ट की तरह है. द रोल ऑफ एंटरप्रेन्योर इज लाइक एन इंडस्ट्रियलिस्ट, एक इंडस्ट्रियलिस्ट की तरह उनका क्या है, रोल है. इसीलिए जो एंटरप्रेन्योरशिप है उसको हम इंडस्ट्री ओरिएंटेड, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ओरिएंटेड एफर्ट कहेंगे, ठीक है. जैसे इंडस्ट्री में हमारा मेन काम क्या होता है, प्रोडक्ट को मार्केट में सेल करना, प्रोडक्ट को सेल करना, कंज्यूमर तक पहुंचाना, सेम एंटरप्रेन्योरशिप में जो भी पर्सन है, जो एंटरप्रेन्योर है, जिसने बिजनेस स्टार्ट किया, उसका कोई ना कोई रीजन है कॉमर्शियल पर्पस, और कॉमर्शियल पर्पस इज ऑलवेज रिलेटेड विद द इंडस्ट्री. दैट्स व्हाई एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो एक इंडस्ट्री ओरिएंटेड प्रोसेस है. क्लियर हो गई बात, समझ में आया, पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, दिस पॉइंट इज क्लियर? यस मैम. ओके, नेक्स्ट वन इज परफॉर्मिंग सोशल फंक्शन. सो सोशल फंक्शन तो एवरीवन नोज इट इज रिलेटेड विद द कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. तुम लोगों ने ये टर्म सुना है ना, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी? यस मैम. बिजनेस एथिक्स भी सुना होगा, कॉर्पोरेट गवर्नेंस भी सुना होगा, ये सारे टर्म्स जो आते हैं दिस इज रिलेटेड विद द एथिक्स. एथिक्स क्या होता है, वही मोरल होता है आपका, कि जो मैंने आप लोगों को शायद रिटेल में भी मैं पढ़ा रही थी. तो यहाँ पर सोशल फंक्शन का मतलब क्या है कि जो एंटरप्रेन्योरशिप है यहाँ पर हम रिस्क लेते हैं वेंचर को स्टार्ट करके, एस्टैब्लिशमेंट को स्टार्ट करके, लेकिन हम अपने नए एस्टैब्लिशमेंट को प्रमोट करने के लिए हम अपने नेशनल डेवलपमेंट में भी कंट्रीब्यूट करते हैं. लाइक अगर हमने कोई बिजनेस शुरू किया है, जैसे क्लास में अगर क्लास करना है ना तो चुपचाप क्लास में बैठो, नहीं तो क्लास से बाहर जाओ, म्यूट करो नहीं तो. बात समझ आती नहीं है, ठीक है. सो सोशल फंक्शन में मैंने क्या बता रही थी मैं आपको, कि एंटरप्रेन्योरशिप जो है यहां पर एंटरप्रेन्योर बिजनेस सेटअप करते हैं, नए बिजनेस को सेटअप करते हैं. अब बिजनेस को सेट तो कर दिया, लेकिन प्रमोशन के लिए कई बार वो सोशल फंक्शंस भी करते हैं. सोशल फंक्शंस करते हैं क्यों, ताकि सोशल इमेज उनका एक बने, उनके कंपनी का इमेज बने. जैसे वो एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करते हैं, डैट इज ऑल्सो सोशल फंक्शन. साथ साथ में अभी आपको मैं एग्जाम्पल देती हूँ, जो मामा अर्थ है ना, मामा अर्थ आप लोगों ने सुना है ना, डैट इज अ कॉस्मेटिक कंपनी बेसिकली. 2016 में इसको एस्टैब्लिश किया गया था, ठीक है. गजल एंड वरुण जो है दे आर द को फाउंडर, द कपल इज द कपल इज द फाउंडर ऑफ दिस कंपनी. सो नाउ वॉट दे आर स्टार्टेड डूइंग, दे स्टार्टेड प्लांटिंग, प्लांटिंग का काम कर रहे हैं बहुत ज्यादा. आप लोगों ने सुना होगा इसके बारे में कि वो प्लांट्स लगा रहे हैं, ठीक है. सो बेसिकली दे द पीपल जो भी आपके बिजनेस को स्टैब्लिश करते हैं, जो एंटरप्रेन्योर हैं, दे वॉन्ट टू मेक अ सोशल इमेज ऑफ देयर कंपनी. Through that there will be two benefit. The first one is that the brand equity of the company will be increased, आपकी equity बढ़ेगी company की, और दूसरी चीज कि आपके product के लिए trust बढ़ेगा, ठीक है. So here the entrepreneurs are very much involved in the social function. We can say they are involved in the corporate social responsibility, like whatever duties or responsibilities as a promoter or as a owner the person have, they are going to fulfill it in this term, in entrepreneurship, right? So performing the social function, that is also one of the nature of the entrepreneurship. The person is not totally dependent on the commercial thing, but they are also contributing to the social facts. Okay? They are contributing to the national development. Okay, so I guess this point is clear. Next one is एक्सेलरेटिंग द इकोनॉमिक डेवलपमेंट. सो एक्सेलरेट करना मतलब जो एक्सेलरेटर जो होता है क्या होता है, स्पीड बढ़ाना. सो द सेम मीनिंग यहाँ पर भी है,
एक्सेलरेटिंग द इकोनॉमिक डेवलपमेंट इट मींस ये सॉरी इट इज अ रिसोर्स, एक तरीके का आपका एंटरप्रेन्योरशिप जो है इट इज अ रिसोर्स। इसके थ्रू हम क्या करते हैं, मतलब जॉब की अपॉर्चुनिटी मिलती है लोगों को, ठीक है। तो एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो एक तरीके से दे एक्सप्लोर्स द इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी, दे यूटिलाइजिंग द रिसोर्सेज अवेलेबल इन द सोसाइटी, सो दैट इज हेल्पफुल फॉर द इकोनॉमिक डेवलपमेंट। जितनी ज्यादा बिजनेस नए नए शुरू होगी उतना ज्यादा आपके पास एम्प्लॉयमेंट ऑप्शन होगा, उतना ज्यादा लोगों की अफोर्डेबिलिटी रेट बढ़ेगी, उतना ज्यादा लोगों की इनकम बढ़ेगी, एक तरीके से उतने ज्यादा लोग इंगेज होंगे, अनएम्प्लॉयमेंट खत्म होगा। सो समहाउ अगर इकोनॉमिक डेवलपमेंट इज रिलेटेड विद द ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट GDP एंड GDP इज टोटली डिपेंडेंट अपॉन द 2-3 फैक्टर्स लाइक प्रोडक्शन, कंजप्शन एंड सेविंग, ठीक है। सो आपका प्रोडक्शन तब बढ़ेगा जब डिमांड बढ़ेगा, और डिमांड तब बढ़ेगा जब इनकम बढ़ेगा, और इनकम तब बढ़ेगा जब आपकी जॉब लगेगी। एक नॉर्मल टर्म, एक सिनेरियो, एक साइकिल समझो। सो कहीं ना कहीं इट इज हेल्पफुल फॉर द एक्सेलरेटिंग द इकोनॉमिक डेवलपमेंट बिकॉज दे आर क्रिएटिंग जॉब एंड दे आर प्रोवाइडिंग इनकम्स और इंक्रीजिंग द इनकम ऑफ द पीपल, ठीक है। सो इट इज हेल्पफुल फॉर एक्सेलरेटिंग द इकोनॉमिक डेवलपमेंट। ओके, नेक्स्ट वन इज लाइक डायनेमिज्म। तो डायनेमिज्म इज बेसिकली टेकन फ्रॉम द वर्ड डायनेमिक। सो डायनेमिक का मतलब क्या होता है, वट एवर इज चेंज इज ऑलवेज, जो हमेशा चेंज होता रहता है। लाइक तुम लोगों ने जब सेकेंड सेमेस्टर में बिजनेस इन्वायरमेंट पढ़ा होगा तो तुम लोगों ने एक टर्म सुना होगा कि लाइक द बिजनेस इन्वायरमेंट इज वेरी मच डायनेमिक। ट्रू और नॉट ट्रू? सही बात है, बिजनेस इन्वायरमेंट इज वेरी मच डायनेमिक, ये टर्म सुना था तुम लोगों ने? यस मैम, सुने हो? सुने हो। तो यहां पर जो टर्म है वो यही चीज कह रहा है कि डायनेमिज्म जो है यहां पर आपका चेंजिंग एनवायरनमेंट के हिसाब से जो आपके एंटरप्रेन्योर्स होते हैं दे आर ऑलवेज चेंजिंग देयर बिजनेस टाइप। वो ऑब्जर्व कर लेते हैं कि क्या नया इनोवेशन की रिक्वायरमेंट है, क्या नए प्रोडक्ट का डिमांड है, क्या बिजनेस एनवायरनमेंट में चेंजेस हो रहे हैं जो हमारे बिजनेस को इफेक्ट करेंगे। सो डायनामिज्म अप्रोच में हमेशा एंटरप्रेन्योर रहता है, जैसा बदलाव आएगा मार्केट में वैसा ही अपने बिजनेस को भी चेंज करेंगे, यानी अडेप्टेबिलिटी बहुत ज्यादा हाई होती है आपके किसकी, एंटरप्रेन्योर्स की, ठीक है। सो एंटरप्रेन्योरशिप इज दिस सिस्टम इज टोटली बेस्ड ऑन द डायनामिज्म, ठीक है। इन न्यू इनोवेशन, न्यू टेक्नोलॉजी, और वी ऑल नोस दैट देयर आर द पेस्टल, आप लोगों ने टर्म सुना होगा एनवायरमेंट में, बिजनेस एनवायरमेंट में समथिंग विच इज बियॉन्ड द कंट्रोल ऑफ द कंपनी विच इज पेस्टल, ठीक है। पेस्टल क्या होता है, पॉलिटिकल, लीगल, इकोनॉमिकल, सोशल, इकोलॉजिकल, दीज आर द फैक्टर्स जिसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन वॉट वी कैन डू, वी कैन प्रिपेयर आवर सेल्फ, वी कैन मिनिमाइज द रिस्क ऑफ दैट, राइट। सो यहां पर द एंटरप्रेन्योर्स आर डूइंग द सेम थिंग, whatever is in their control they are modifying it, and whatever is not in their control they are ready to accept it and they are ready to minimize the risk. So that's why the entrepreneurship is a dynamic approach. Clear ho gayi baat, samajh mein aaya everyone? Yes ma'am. Okay, and okay, recognized as the pioneer of economic development. Okay, बहुत सारे लोग पनीर पढ़ते हैं, पनीर मत पढ़ना, it is pioneer, ठीक है। So who are the pioneer? Can anyone tell me pioneer कौन होते हैं? Anyone? जो society के welfare के बारे में welfare करते हैं। Society के लिए welfare करते हैं। Okay, anyone else? Good. मैं question क्या था ये? What is pioneer? जो इनिशिएट करे, वेरी गुड। एनीवन एल्स? The person who will initiate something, the person who will start something, so the pioneer वो होते हैं जो आपको बोल सकते हैं, they are the innovators and they will, innovators को ही एक तरीके से pioneer कहते हैं, तो they are recognized as the pioneer of economic development, मतलब economic development में उनका बहुत ज्यादा contribution होता है। वैसे वो अभी क्या,
Okay, so they are basically recognized as the pioneer of economic development. So they provide an arrangement of what they are basically accomplishing. So many functions they are doing. They are the owners, they are the risk takers, they are producing the things, they are the innovating, they are doing a diversified, bol sakta, diverse work they are doing. Theek hai? So in short, they are performing so many functions systematically and they are running their business. So that's why they are the pioneer. They are the person who are initiating these things. Theek hai? They are coordinating these things. They are implementing these things. So that's why they are the pioneer of the economic development. So these points are the nature of the entrepreneurship. And I guess this point is clear to all of you. Ye sare points clear ho gaye sabko? Yes, ma'am. Okay. So what are the nature of the entrepreneurship? The first one is it is a single or joint effort. It is a process, promotion of new establishment, creativity and innovation, industry oriented effort hai ye, performing social function, accelerating the economic development, dynamism, uske alawa recognized as the pioneer of the economic development. So these are the points related with the entrepreneurship nature. In the next class, we are going to understand about the factors which influencing the entrepreneurship. वो सारे factors जो entrepreneurship को affect करते हैं, जैसे legal, educational, government, तो ये सारे factors हम लोग next class में करेंगे. Let's start with today's story about the successful story of Meesho. Before starting this story, I just want to know how many of you already know about this e-commerce platform. कितने लोग हैं आप लोगों में से जो इस e-commerce platform के बारे में जानते हैं? Raise your hand. Okay. What about the others? You all never heard about this company? Naman, नहीं सुना बेटा इस company के बारे में? मैम एक बार फिर से नेम बोलिए ना. Meesho, MEESHO, Meesho. मैम बस नाम सुने, पता नहीं क्या है. क्या है? तो चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि क्या है. तो आई गेस सो मेनी ऑफ यू ऑलरेडी नो अबाउट इट. यस देवराज, टेल मी व्हाट इज दैट. बताइए देवराज. मैम ये ई कॉमर्स ऐप है, इस पे मैम चीप मतलब कपड़े मिलते हैं और जो फर्स्ट कस्टमर जो उस पे साइन अप करता है उसको फर्स्ट डे पे शायद 100 रुपीज का ऑफ भी मिलता है ऐसा कुछ. वेरी गुड, वेरी गुड. सो लेट मी टेल यू व्हाट दिस कंपनी इज. जस्ट लेट मी अश्योर द स्क्रीन. यस, रीसेल भी कर सकते हैं. रीसेल भी करते हैं. वेरी गुड. ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद दिस कंपनी Meesho. सो जो ये Meesho कंपनी है इसके बारे में मैं बताती हूँ इसका यूनिक फीचर क्या है. तो ये Meesho जो कंपनी है, पहले तो ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू ये ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जहां पर हम प्रोडक्ट जो है वो सेल करते हैं. मतलब कंपनी जो है प्रोडक्ट को सेल करती है और यहाँ पर इन्होंने ना इम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी दिया लोगों को. पता है क्या, आप Meesho से कोई भी प्रोडक्ट को किसी और को सेल कर सकते हो. तो दे हैव अ रीसेलिंग ऑप्शन. तो दैट इज अ यूनिक बिजनेस मॉडल विच Meesho इज फॉलोइंग. व्हाट दे आर डूइंग, जैसे मान लीजिए कि नमन है, अब इसने Meesho में कोई भी प्रोडक्ट को देखा, अब इसने उस प्रोडक्ट का पिक्चर को सेव कर लिया. नमन ने सेव कर लिया. अब नमन उस पिक्चर को क्या करेगा, अपने फ्रेंड्स के ग्रुप में, रिलेटिव्स के ग्रुप में, अपने फैमिली के ग्रुप में उसको बेसिकली डिस्ट्रीब्यूट करेगा या उसको बेसिकली भेजेगा, सेंड करेगा उस फोटो को. अब जितने लोगों को वो फोटोज पसंद आएगी, नमन से पूछेगा कि कहाँ से ये प्रोडक्ट, मुझे भी परचेज करना है. तो नमन बोलेगा कि ठीक है, मैं चलो ये आपके लिए प्रोडक्ट जो है वो बुक कर देता हूँ या मैं आपको ये प्रोडक्ट भेज दूंगा. ठीक है, अब ये प्रोडक्ट ये Meesho पे आएगा. अगर उस प्रोडक्ट का प्राइस 400 रुपीज है तो उसमें 200 रुपीज नमन ने अपना मार्जिन ऐड कर लिया. तो अब वो 400 का प्रोडक्ट कितने में कन्वर्ट हो गया, 600 में. कितने का बन गया वो प्रोडक्ट, 600 में. तो वो जो 200 रुपए का जो मार्जिन है ना, वो नमन, वो आपका कमीशन है उस प्रोडक्ट को सेल करने का. मैम उस ऐप को भी तो कुछ कमीशन मिलेगा आई थिंक. हाँ, ऐप किससे, तो आप प्रोडक्ट को परचेज कर रहे हो ना, तो वो 400 रुपीज आपसे लेगा.
जो 400 रुपए का प्रोडक्ट है वो तो अपने पास कंपनी खुद रखेगी, और वो जो 200 का मार्जिन आपने एड ऑन किया है वो आपको मिलेगा। और एक और चीज मैं बता दूं, जब आप मीशो से प्रोडक्ट को डिलीवर करवाओगे, जैसे मान लीजिए आपने अपने फ्रेंड के लिए डिलीवर कराया, तो उसमें उस पूरे पैकेट में कहीं भी मीशो का नाम नहीं लिखा होगा, उसमें सिर्फ आपका नाम लिखा होगा। आपने उस प्रोडक्ट को डिलीवर किया अपने फ्रेंड को, इसीलिए उसमें नाम आपका होगा। और इसके लिए जो लॉजिस्टिक टीम है उनके पास, और जो उनके पास कुरियर डिलीवरी सिस्टम है, वो मीशो की तरफ से आपके बिहाफ में प्रोवाइड कराया जाएगा। सो व्हाट यू नीड टू डू, यू ओनली नीड टू शो द प्रोडक्ट टू द कस्टमर्स, शो द प्रोडक्ट्स टू योर नोन पीपल, एंड वंस यू विल गेट द ऑर्डर, After that you can add, मतलब आप अपनी मार्जिन भी बता सकते हो। जैसे आपने 400 का देखो, पहले आप बता दो 600 का ये प्रोडक्ट है, उसने ऑर्डर दे दिया कि हाँ 600 रुपीज आपके पास ट्रांसफर हो गए, नमन मान लीजिए आपके 600 आ गया, अब आपने ऑर्डर प्लेस कर दिया। अब उस ऑर्डर जो 600 रुपया था उसमें से तो 400 ही जाना है ना, क्योंकि 200 तो आपका मार्जिन हो गया, आपका वो प्रॉफिट हुआ। ऐसे करके अगर आपने 10 प्रोडक्ट भी बेच दिया तो यू विल अर्न 2000 रुपीज, 200 पर मार्जिन। सो दिस इज द एंड हुम दे टारगेटेड, डू यू नो किसको इन्होंने टारगेट किया, दे टारगेट द होम मेकर्स, यानी वैसी वुमेन जो घर पे जॉब ना करके घर के काम में हमेशा इन्वॉल्व रहती हैं, और जिनका अपना फ्रेंड सर्किल होता है, कॉलोनी की लेडीज, उनके फ्रेंड्स, किटी पार्टी के फ्रेंड्स, तो उनको इन्होंने बेसिकली टारगेट किया। अब वो जो लेडीज हैं वो क्या करेंगे, दे विल सेंड, वो अभी भी इनके साथ लगभग 2 लाख से ज्यादा जो लेडीज हैं वो इनके साथ जुड़ी हुई हैं, विमेन जो हैं जुड़ी हुई हैं इनके साथ फॉर दिस रीसेलिंग पर्पस। सो मीशो की यही खासियत है। लेकिन मीशो में मैं कुछ और भी चीजें बताऊंगी, जैसे मीशो में आप वन टाइम पे वन प्रोडक्ट का ही ऑर्डर कर सकते हो, ये इसका कुछ डिमेरिट भी है कि लाइक अमेज़न में यू कैन ऐड द थिंग्स इन द कार्ट मल्टीपल टाइम्स, यू जस्ट वेट फॉर अ मिनट। सो मीशो में लाइक इन अमेज़न व्हाट वी आर डूइंग, इफ वी वांट 5-6 प्रोडक्ट, तो 5-6 प्रोडक्ट को वी आर एडिंग इन द कार्ट एंड वी आर प्लेसिंग द ऑर्डर वन टाइम, कर सकते हैं ऐसा। लेकिन मीशो में दिस ऑप्शन इज नॉट प्रेजेंट, व्हाई, बिकॉज दे हैव मल्टीपल लोकल सेलर्स इनके साथ जुड़े हुए हैं। कौन से सेलर्स जुड़े हैं? लोकल सेलर, एग्जैक्टली। तो इसी वजह से अगर आप एक सेलर से कोई प्रोडक्ट मंगवाना चाहते हो तो एक सेलर से आप मल्टीपल प्रोडक्ट्स मंगवा सकते हो, लेकिन एक दो तीन सेलर को साथ में, दो तीन सेलर के प्रोडक्ट को वन टाइम में आप प्रोडक्ट को नहीं ऑर्डर कर सकते हो। आई बस समझ में कुछ? यस मैम, क्योंकि उन लोगों के लॉजिस्टिक को बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा मास लेवल पे। एग्जैक्टली, सो दिस इज हाउ द मीशो इज वर्किंग। सो मीशो इज वर्किंग इन द टू बिजनेस मॉडल दे हैव, वन इज B2C यानी business to consumer, so you can purchase the product for yourself as well, ठीक है? So business to consumer model is going on, as well as they have model of business to business, because they have a reselling option, so they have business to business model as well, so they are working with the two business model. Meesho में क्या benefit है? Yes Naman? मैम C2C भी तो हो सकता है। No. क्योंकि जो पर है वो भी एक कंज्यूमर है, वो किसी और को बेच रहा है। It is not C2C because you are, if you are the reseller, it means you are doing the business. And if you are doing the business, you will consider as the business person. So that is a B2B and B2C. Okay ma'am. आई बस समझ में। And यहाँ पर मीशो में एक और क्या बेनिफिट है कि लोग इनकी कंपनी के साथ जुड़ना क्यों चाहते हैं, उसका भी एक रीजन है कि here you have to do zero investment. सही बात है या नहीं? True or not? Yes, ma'am. यहाँ आपको जीरो इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत है, यानी आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना है बिजनेस को शुरू करने से पहले। बट व्हाट द मीशो इज गोइंग टू डू, यू जस्ट नीड टू अर्न द मार्जिन बाय सेलिंग द प्रोडक्ट फ्रॉम योर ओन बिहाफ। लाइक मीशो इज इवन प्रोवाइडिंग यू दिस फैसिलिटी दैट नो वन इज एबल टू अंडरस्टैंड दैट दिस प्रोडक्ट इज फ्रॉम द मीशो।
The name of your address and your name will be mentioned on the packet. ठीक है, तो मीशो इज प्रोवाइडिंग सच काइंड ऑफ सर्विस. सो लेट्स स्टार्ट विद दिस स्टोरी दैट हाउ द स्टोरी इज स्टार्टेड. किस तरीके से मीशो की कहानी शुरू हुई, लेट मी टेल यू अबाउट इट फॉर अ मिनट. बहुत सारी स्टोरीज है ना, तो इसकी वजह से ये बहुत ऊपर चला गया शायद. एक मिनट. हाँ, so how do it was founded, so let me tell you about their founders. So these two person whom we are able to see on the screen, this two person is the founder of Meesho, and the name of these two founders are Vidit Atre and second one is Sanjeev Barnwal. So these two person is the founder of Sanjeev Barnwal is a co-founder and Vidit Atre is a founder and CEO of Meesho. And jo Sanjeev Barnwal hain, he was earlier working in the Sony Corporation. ये Sony Corporation में काम करते थे पहले. और Vidit Atre जो थे, he was working in the InMobi. ठीक है, startup से पहले they were both were doing job. And ये दोनों batchmate हैं. They both are batchmate. ठीक है, in 2008 to 2012 जो था, ये batchmate हैं. और इन्होंने MSME यानी जो micro, small and medium enterprises के तहत में मीशो को जो है वो स्टार्ट किया. और नाउ इट इज नाउ अ वन ऑफ द सक्सेसफुल ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म. ठीक है, उसके अलावा इन्होंने क्या, इन्होंने पहले, इससे भी पहले, मीशो से भी पहले इन्होंने एक फैशनियर नाम से कुछ स्टार्ट किया था. क्या स्टार्ट किया था फैशनियर नाम से? दे स्टार्टेड बेसिकली अ कंपनी, बट दैट वॉज वेरी मच मैनुअल, बहुत ज्यादा मैनुअल थी. कैसे मैनुअल थी कि इन, ये जो दोनों हैं, ये दोनों मिडिल क्लास फैमिली से हैं. ठीक है, तो इन्होंने अपने आसपास बहुत सारे लोकल शॉपकीपर्स को स्ट्रगल करते हुए देखा था. दोनों ने आसपास के जो शॉपकीपर होते हैं उनके ग्राहक में, ग्राहक को देखा है इधर उधर मूव कर जाना, बहुत रेयर ग्राहक आना. तो लोकल जो शॉपकीपर्स है ना, वो ऑर्गेनाइज सेक्टर के आने के बाद बहुत ज्यादा सफर कर रहे हैं, तो इनको ये बात पता थी. तो इन्होंने फैशनियर जो स्टार्ट किया था कंपनी, उसका मेन काम यही था कि आसपास के लोकल शॉप से उन्होंने अपनी कंपनी को टाई अप कर लिया. अब वो क्या करते थे कि फोटोग्राफ्स मांगते थे छोटे मोटे शॉपकीपर से प्रोडक्ट का. तो ये फोटोग्राफ्स को मांगने में इनका पूरा दिन चला जाता था. हर एक स्टोर में जा जाके फोटोग्राफ्स मांगते थे प्रोडक्ट का, और उस फोटोग्राफ को अपने फैशनियर के वेबसाइट में अपलोड करते थे. और अपलोड करने के बाद कस्टमर तक फैशनियर का जो प्रोडक्ट है वो पहुंचता था. बहुत ज्यादा मैनुअल था, बहुत ही ज्यादा टायर्ड हो चुके थे ये लोग. हर दिन का इनका यही काम होता था, हर दिन स्टोर पे जाना, नए नए प्रोडक्ट के पिक्चर्स लेना और उसको फिर अपलोड करना. सो दैट वाज अ वेरी हेक्टिक थिंग फॉर देम. ठीक है, उसके अलावा क्योंकि ये बहुत ज्यादा लोकल प्रोडक्ट में इन्वॉल्व थे, तो आजकल का सिचुएशन आपको पता ही है कि लोकल प्रोडक्ट से ज्यादा लोग ब्रांडेड प्रोडक्ट प्रेफर करते हैं. सही बात है या नहीं? The people are preferring the branded product. So, इनका फैशनियर जो था, that was not working very much properly. So, they started with that and फिर इनको लगा कि ये properly काम नहीं करेगा. और बाद में इन्होंने फैशनियर को किस चीज में टर्न कर दिया? मीशो में टर्न कर दिया. और क्योंकि इनका फैशनियर का जो मार्केटिंग मॉडल था वो बहुत ज्यादा काम नहीं करता था. ठीक है, प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा था. और क्योंकि जो स्टोर्स होते हैं, जो शॉप्स होते हैं, वो कभी भी 24/7 तो अवेलेबल होते नहीं है. तो इनको यही चीज लगा कि देयर आर सो मेनी लैक इन द फैशनियर, फैशनियर में बहुत ज्यादा कमी है चीजों की, मॉडल प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है. दैट्स व्हाई ही स्टार्ट, दे स्टार्टेड दैट ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म. क्योंकि शॉप 24/7 तो कभी काम नहीं करता, 24/7 खुला भी नहीं रहता है, 365 डेज ओपन भी नहीं रहता है. लेकिन आपका ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जो है वो 24/7 और 365 डेज अवेलेबल है. इसको देखते हुए दे स्टार्टेड द मीशो, और मीशो को इन्होंने फाउंड किया इन 2015. सो मीशो जो था पहले आपका फैशनियर था. और इससे भी मैं बता दूं आपको कि इसके कुछ लेटेस्ट न्यूज वगैरह भी है. अभी तो खैर इन्होंने, इनका तो बहुत ज्यादा ही बोल सकते हैं ग्रोथ हो चुका है अभी फिलहाल. ओके, और ये एक बैंगलोर बेस्ड स्टार्टअप है. इट वाज, मतलब इसका जो हेडक्वार्टर है डैट इज इन बैंगलोर. और ये एक ऑनलाइन रीसेलिंग प्लेटफॉर्म है जिसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले बता ही दिया.
और मीशो जो है इसके साथ लगभग 2.6 मिलियन रीसेलर, यानी कितने सारे लोग, सोचिए 2.6 मिलियन, इट इज अराउंड मतलब 26 लाख कह सकते हैं, मैंने मुझे तो लगा 2-2.5 लाख थे, लेकिन 26 लाख लोग इनके साथ जुड़े हैं मीशो के साथ ट्रस्ट से। और एक और चीज मैं बताऊंगी कि मीशो में, लेकिन यहाँ कुछ आपकी डीमेरिट्स भी हैं, दैट मीशो में आपको ब्रांडेड प्रोडक्ट्स बहुत कम मिलेंगे। वट एवर दे आर प्रोवाइडिंग दैट इज प्रोवाइडेड ऑन द होलसेल रेट, एंड यू कैन गिव ऑर्डर फ्रॉम वन एक सेलर से, आप मल्टीपल एक ही टाइप के प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकते हो। जैसे एक ही प्रोडक्ट को आपने 20-25 यूनिट मंगवा सकते हो, लेकिन अलग अलग सेलर से आप प्रोडक्ट को नहीं मंगवा सकते। और इनका पूरा काम कमीशन बेस्ड है, यानी कि ये जितने भी इन्होंने लोकल शॉपकीपर्स को जोड़ा है, अपने लोकल शॉपकीपर्स और लोकल मैन्युफैक्चरर्स दोनों हैं इनके साथ, तो जिनको भी इन्होंने जोड़ा रखा है उनसे सिर्फ ये कमीशन लेते हैं प्रोडक्ट की सेल होने पे। ठीक है, सो मीशो जो है दे हैव दैट इज टोटली बेस्ड ऑन द कमीशन, कमीशन पे ये काम कर रहा है। ओके और मीशो में आपको बहुत ज्यादा फैशन ओरिएंटेड आपको आइटम्स मिलेगा, फैशन ओरिएंटेड के अलावा बहुत ज्यादा इनके पास प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है। देयर आर सम सीरीज और रिलेटेड विथ इट। ओके, सो आई गेस दिस इंफॉर्मेशन इज व्हाट, मतलब ये काफी है आप लोग के लिए इतना इंफॉर्मेशन। जस्ट वेट फॉर अ मिनट, आई गेस देयर इज सम प्रॉब्लम इन दिस पीडीएफ, अचानक से ये बिल्कुल ही हैंग करने लगा। यू ऑल आर एबल टू सी द स्क्रीन? नो मैम, डिस्टॉर्शन है स्क्रीन में, कुछ दिख रहा है। हाँ, मुझे भी वैसे ही दिख रहा है। गेस फॉर टुडेज क्लास दिस इज इनफ। मीशो के बारे में थोड़ा सा मैं और बता दूंगी, द इन्फॉर्मेशन वॉज, मतलब बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है मीशो के बारे में, बट वॉट द बेसिकली दिस कंपनी इज डूइंग, आई गेस दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, राइट? हाउ द स्टोरी बिगेन, इट वॉज बेसिकली एस्टैब्लिश इन 2015, बैंगलोर बेस्ड आपकी ये कंपनी है। और ये जो मीशो है, इट इज अ बेसिकली रीसेलिंग ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म, एंड दे आर सेलिंग द लोकल प्रोडक्ट्स बेसिकली, एंड सो मेनी सेलर्स, द सेलर्स आर एसोसिएटेड विद और दे आर टाई अप विद द मीशो, एंड दे आर सेलिंग द प्रोडक्ट वाई आर यूजिंग दिस प्लेटफॉर्म, राइट? एंड टू पर्सन, संजीव बर्नवाल एंड विदित अत्रे, दे बोथ आर द फाउंडर ऑफ मीशो, एंड दे बोथ आर 2008-12 बैचमेट फ्रॉम द IIT दिल्ली, एंड अर्लियर दे वर डूइंग जॉब, बट वंस दे स्टार्टेड डूइंग वर्क विद फैबनियर फर्स्ट, एंड वंस दे अंडरस्टैंड दैट दिस मॉडल इज नॉट वर्किंग, देन दे शिफ्टेड और दे रीनेम्ड और टर्न द फैशनियर टू द मीशो, एंड दैट इज कम्प्लीटली ऑनलाइन प्लेटफॉर्म। Fashionier earlier that was working like a manual, so many things is required for that, but in the online platform Meesho, everything is working on the based on the technology, and Sanjeev Barnawal, he is working as a chief technical officer in the Meesho. So I guess this is a very basic information about it, but there are some other information which is related with other padhenge koi problem. Okay, so we were on this topic, right? So मीशो का नाम जो है, हाउ इट इज वर्किंग, मीशो हाउ इट इज वर्किंग, व्हाट इज गोइंग ऑन अच्छे अच्छे बच्चों का वही हाल है। ओके, अब 10-15 मिनट एक्स्ट्रा क्लास चलेगी, पनिशमेंट है ये तुम लोग। चलिए, सो व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट, सो मीशो जो है ये क्या स्टैंड करता है, इट स्टैंड फॉर मेरी ई शॉप। ठीक है, इसका मेन ये IIT स्टूडेंट जो मैंने बताया, इसके द्वारा एस्टैब्लिश्ड है। और मीशो जो है इट इज अर्लियर फैशनियर, एंड हाउ इट वॉज स्टार्टेड वर्किंग, इट इज द डेट ऑफ अनाउंसिंग ऑफ मीशो, एंड आपका जो मीशो है इट इज अभी इसका कुछ वैल्यूएशन जो है इसका, लगभग इनको 9 फंडिंग राउंड्स में अराउंड 515.5 मिलियन का इनको फंड प्रोवाइड किया गया, यानी इनको इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट किया गया है। उसके अलावा जो मीशो है इस
earlier it is reached around 5 billion इसका डॉलर इसका वैल्यूएशन है और ये 5 सालों में इनका वैल्यूएशन इतना ज्यादा इंक्रीज हो गया ठीक है और इनके इन्वेस्टर्स कौन कौन है हु आर बेसिकली इन्वेस्टिंग इन मीशो फेसबुक वेंचर हाईवे नॉलवुड इन्वेस्टमेंट सो दे आर बेसिकली इंगेज इन द फंडिंग राउंड ऑफ मीशो ओके उसके अलावा इवन जो मीशो था इट वॉज स्टार्टेड इट इज ओनली अ फैशन प्लेटफॉर्म है ये अभी इनके पास एसेसरीज वगैरह भी जो है वो अवेलेबल है एंड इनके पास पोटेंशियल कस्टमर है एंड दे हैव अ प्रॉपर डिलीवरी सिस्टम दे हैव द कैश ऑन डिलीवरी फैसिलिटी एज वेल एज दे आर प्रोमोटिंग देयर ब्रांड बाय यूजिंग द सेल्स प्रमोशन व्हाट देवराज सेड कि अगर आप साइन इन करते हैं तो वहां पर आपको 100 rupees का कूपन मिलेगा फॉर फर्स्ट परचेज एज वेल एज दे हैव अ सो मेनी बोल सकते हैं दे हैव बिग सेविंग डेज एज वेल सो दे आर टोटली बेस्ड ऑन द सेल्स प्रमोशन अभी इनकी कुछ न्यूज आ रही है क्या है 29th November 2021 में मीशो जो है दे आर गोइंग टू इंटीग्रेट द ग्रॉसरी आर्म सो दे आर गोइंग टू स्टार्ट द ग्रॉसरी सेल करना भी शुरू करने वाले हैं फार्मेसो विद इन इट्स कोर ऐप और जिनका काम होगा ग्रॉसरी ऑफर करना सो दे आर नॉट गोइंग टू सेल द ग्रॉसरी वाया यूजिंग द मीशो नेम बट दे आर यूजिंग द फार्मेसो नेम फार्मेसो नाम से ये एक नया ऐप जो है जो मीशो के अंडर में वर्क करेगा बट इट इज टोटली वर्किंग फॉर सेलिंग द ग्रॉसरी आइटम ठीक है ओके सो आई गेस दिस पॉइंट इज क्लियर और इन 10 November 2001 मीशो जो था वो इंडिया में नंबर इसका सोचिए पोजीशन कैसा था कि लगभग 10 नॉन गेमिंग एप्स को हटा के जो 10 ऐप में इनका पोजीशन था 10 ऐप में एस्टैब्लिशमेंट मतलब 10 ऐप को डाउनलोड करने में इनका पोजीशन था 1 to 10 में रैंकिंग थी इनकी इतना ज्यादा लोगों ने मीशो ऐप को डाउनलोड किया ठीक है तो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म मतलब मीशो का सिर्फ एक इंडियन ऐसा स्टार्टअप था मीशो इंडियन स्टार्टअप है सो इट इज ओनली द इंडियन स्टार्टअप मीशो वॉज द ओनली इंडियन स्टार्टअप एंड ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जिसने टॉप 10 मोस्ट डाउनलोडिंग नॉन गेमिंग एप्लीकेशन में इसका नाम था आप गेमिंग में छोड़ के नॉन गेमिंग में इनका रैंक था ठीक है इसका लगभग 57 million डाउनलोड हो चुका है ऐप स्टोर से गूगल प्ले स्टोर से एंड लगभग 2021 में जो फॉर्म है दे स्टार्ट सॉ द इंस्टॉलेशन इन इंडिया इंक्रीज बाय 120% तो इनका लग रहा है कि इनका आगे चल के भी बिजनेस जो है वो ग्रो होने वाला है अच्छा इसका बेनिफिट क्या है Those things which you are not able to get in the Amazon, the options which you are not able to get in the Amazon, like the local product, the accessories, so you are easily able to get it through the Meesho. And the very economical price and model is they are following. So they have a lot of option, they have a lot of offers and the price is very low. And sometimes even there is no delivery charges. So free delivery bhi bahut zyada inke products mein available hai. So this is something about Meesho. So I guess this whole story is clear to all of you. Samajh mein aaya? Yes, ma'am. How it is working? Meesho ka business model kaise kaam kar raha hai? Aur earlier to inhone kya basically business shuru kiya aur kaise inhone Meesho ko convert kiya? Meesho mein convert kiya usko and what is the situation of Meesho right now? So in the next class, we are going to understand about the new story and we are able to understand, we are going to study about what are the various factors which are affecting the entrepreneurship. So I guess this point is clear to all of you. These points are clear to all of you. Yes, ma'am. Yes, ma'am.